بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا وقت معدود ولا جل ممدود والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل ضلالا سبيلا الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد صاحب علیک السلام صاحبان علم و عمل کے درمیان میں سیرت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے مجالس کا سلسلہ جاری ہے اور اس حوالے سے مسلسل سورہ مبارک بقرہ کی مشہور و معروف آیت کو سلنامہ کلام کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے کہ جس میں پروردگار عالم نے پیغمبر اسلام کے متعلق ارشاد فرمایا کہ ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل علیک السلام کہ کیا اے لوگو تم یہ چاہتے ہو کہ اسی انداز میں اپنے رسول سے سوال کرو جس طریقے سے تم سے پہلے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے موسیٰ کی قوم نے سوالات کیے تھے وہی تقاضا تم کرو علیک السلام کہ جو تقاضا قوم موسیٰ نے موسیٰ نبی اللہ سے کیا تھا انہی چیز کی خواہشات تم رکھو کہ جو خواہشات بنی اسرائیل اپنے نبی کے ساتھ رکھا کرتے تھے وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ اور جو کوئی بھی ایمان کی وادی سے نکل کر میدان کفر میں یا کفر کے صحرا میں داخل ہو جائے گا تو پروردگار عالم فرماتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ صراط مستقیم سے ہٹ گیا اور اس نے اپنے آپ کو جہنم کے راستے پر لگا دیا یہ آیت کا ترجمہ اور کل ہم نے اپنے مجلس کو یہاں تک پہنچایا تھا کہ پیغمبر اسلام نے اسی انداز میں جس طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی میں حضرت ہارون علیہ السلام کا قدم قدم پر تعارف کروایا تھا کہ یہ ہارون ہے، یہ نبی ہے، یہ رسول ہے، یہ وصی ہے، یہ خلیفہ ہے، بالکل اسی انداز میں اللہ کے رسول نے مولا کائنات کا تعارف کروایا کہ علی خلیفہ ہے، علی وصی ہے، علی امام ہے، علی ولی ہے، علی میرے بھائی ہیں. یہ ہے یعنی کیا مطلب؟ جس طریقے سے امت موسیٰ علیہ السلام میں حضرت ہارون کا احترام کرنے والا شخص حضرت موسیٰ کی نظر میں باپ برکت ہوتا تھا، بالکل اسی طریقے سے پیغمبر اسلام کی زندگی میں پیغمبر کے سامنے اگر کوئی مولا کائنات کا احترام کرتا تھا تو پیغمبر اسے جنت کی بشارت دیتے تھے.
मा सल्लल्लाहु मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। इसे कल की मजलिस में बयान किया, लेकिन आज जो बयान करना है मौजू, अगरचे के सीरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, मगर खिलाफत मिलने के बाद। क्योंकि हम अगर दुनियावी बादशाहों के ऊपर नज़र करें तो दुनियावी बादशाहों का उमूमी एतबार से हमें एक तरीका नज़र आता है कि जब उनके पास बादशाहत को लाके रखा जाता है, तख्त को, सल्तनत को, ताज को, माल को, इज्जत को, शोहरत को, तो बादशाहत से पहले की ज़िंदगी और बादशाहत के बाद की ज़िंदगी में हमें आसमान से ज़मीन का फ़र्क नज़र आता है। यह है, पहले सबके साथ मिला करते थे, जब बादशाह बन जाते हैं तो जो इंसान की सीरत है, किरदार है, वो बदल जाता है, वो फिर हर एक के साथ नहीं मिलता। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की कतन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, मौलाए कायनात की ये सीरत नहीं थी। क्यों? क्योंकि मौलाए कायनात पैगंबर इस्लाम की सीरत को जहाँ हर लम्हे हर कदम पर जलवा अफरोज़ करते थे, वहाँ साथ साथ जनाब अमीर अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा की ज़िंदगी के बाद जो हज़रत यूशा बिन नून थे, उनकी सीरत को भी बाकायदा आश्कार करते हुए चलते थे। और किस अंदाज़ में? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद उनके चचाज़ाद भाई जनाब यूशा बिन नून मसनद खिलाफत पर फाइज हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदा से उनको बनाया था। हज़रत यूशा बिन नून ने बनी इसराइल को जमा किया और एक नई सरज़मीन पर लेकर चले। उस सरज़मीन का नाम था मैदान अरीहा, सरज़मीन अरीहा। जब सरज़मीन अरीहा पर दाखिल होने का मरहला आया तो हज़रत यूशा बिन नून कहने लगे कि देखो, ये ज़मीन इतनी बाबरकत है कि जो भी तुम इस ज़मीन से दाखिल हो तो बाकायदा तुम लोग इस्तिग़फ़ार करते हुए बाब हत्ता कहते हुए जाना, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। अब बनी इसराइल कौम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी तंग किया था अपने ज़माने में, जनाब यूशा बिन नून भी परेशान थे, तो इन्होंने हत्ता, हा त्वा और फिर दो नुक्ते वाली ता, हत्ता कहने की जगह हिंता कहना शुरू कर दिया मजाक में। यानी जब वो दरवाज़े को उबूर करने लगे, क्रॉस करने लगे ना, तो उन्होंने हित्ता की जगह हिंता कह दिया। हिंता का मतलब होता है गंदम, गेहूँ, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। और इस तरीके से मजाक में वो लोग आगे गुजरते रहे। अल्लाह ताला को उनकी ये हरकत बहुत नापसंद आई। अल्लाह ताला ने क्या किया? उसी वक्त उस कौम के ऊपर अजाब को नाजिल किया और जितने अफराद मजाक उड़ा रहे थे ना, उसी वक्त वासिले जहन्नम हो गए। अब वो कोई भी एक या दो फर्द नहीं थे जो मजाक उड़ा रहे थे हज़रत यूशा बिन नून की बात का, बल्कि 70,000 अफराद उसी वक्त लुकमाए अजल बने। 70,000 अफराद, यानी एक बहुत बड़ी तादाद है बनी इसराइल की। अब आप सोचिए कि उस वक्त बनी इसराइल की आबादी कितनी होगी जिसमें से 70,000 अफराद एक ही वक्त में लुकमाए अजल बन गए, मौत ने आकर उनको जहन्नम में पहुँचा दिया। ये है पैगंबर इस्लाम ने अपनी ज़िंदगी में मौलाए कायनात को मिसाल दी बाबे हित्ता के साथ। यानी क्या मतलब? जिस तरीके से बनी इसराइल में अगर तुम बाबे हित्ता के पास से गुज़रते हुए जाओगे, हित्ता हित्ता कहोगे, तुम मग़फ़िरत के दायरे में शामिल हो जाओगे, बिल्कुल इसी तरीके से अली की इमामत को मानोगे तो अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, मदीन वाले मोहम्मद। तो मौलाए कायनात को बाबे हित्ता के साथ मिलाया, अली बाबे हित्ता। ये एक रिवायत, एक रिवायत के मुताबिक अपने अहले बैत को तशबीदी बाबे हित्ता के साथ। यानी अगर मेरे अहले बैत की तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी को गुजारोगे तो परवरदिगार आलम तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। ठीक है, मौलाए कायनात मसनद खिलाफत पर फाइज हुए और उसके बाद बहरहाल मौर्रखीन लिखते हैं कि ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का तरीक़ा था कि बिल्कुल सादा ज़िंदगी गुजारते थे।
अगरचे कि आधी दुनिया पर जनाब अमीर की हुकूमत थी, शुमाली अफ्रीका से आप शुरू करें तूल में, शुमाली अफ्रीका से लेते हुए आप जाइए मक्का और मदीना तक, ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की हुकूमत की पूरी एक बाउंड्री है तूल में, लेंथ में। और अगर हम अर्ज़ में देखें तो अर्ज़ में कहाँ से, हिंद और सिंध से लेकर मस्कत, ओमान, बहरीन तक, ये तमाम के तमाम इलाके मौलाए कायनात की हुकूमत में दाखिल है। यानी आधी दुनिया पर जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ला अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद, बारे दीगर नारे सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ला अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। तो ये आधी दुनिया पे मौलाए कायनात की हुकूमत। और मौलाए कायनात ने भी जैसे ही हुकूमत को संभाला ना, जितने गवर्नरों को जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने रखा ना, उसमें जो बुनियादी चीज़ मौलाए कायनात देखते थे ना, वो क्या थी, खौफ खुदा। अगर गवर्नर के दिल में खौफ खुदा है, मौलाए कायनात गवर्नर ही दे देते थे, जैसा कि जनाब कुमैल इब्न ज़ियाद को जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने गवर्नर के मर्तबे पर फाइज किया खौफ खुदा की वजह से। और जितने भी खलफा ने अपने दौर में गवर्नर रखे हुए थे, मौलाए कायनात ने सबको माजूल किया, सबको अहदों से हटाया। अच्छा, जंगे जमल का फितना हुआ, जंगे जमल ख़त्म हो गई, मौलाए कायनात बसरा में आए। अब जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की अदालत और सादगी बयान करूँगा। या मौलाए कायनात बसरा में आए, अब जैसे ही बसरा में आए ना, अब देखिए जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की खिलाफत, मौलाए कायनात की सादगी। मौलाए कायनात ने बसरा के जो बैतुल माल को संभालते थे खजांची, उनको बुलवाया, कहा कि बैतुल माल में कितने दिरहम व दीनार हैं। कहने लगा कि या अमीरुल मोमिनीन, अगर बसरा की जो आबादी है और जो बाहर से लोग आए हैं, जैसे आपकी फ़ौज के भी अफराद है, दूसरे लोग भी, अगर इन तमाम पर तकसीम किया जाए ना, तो हर एक को 3 दीनार मिलेंगे, 3 सोने के सिक्के मिलेंगे। मौलाए कायनात फरमाने लगे कि ठीक है, बैतुल माल का दरवाज़ा खोल दो, उमूमी ऐलान कर दो कि अली मुर्तज़ा की तरफ से ऐलान है कि बैतुल माल के पास आके अपना अपना हिस्सा लेकर जाएँ। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की तरफ से ऐलान हो गया, अब लोगों की कतार लग गई। अच्छा, अब इसमें भी मौलाए कायनात ने यह फ़र्क नहीं रखा था कि हम उसे नहीं देंगे कि जिसने जंगे जमल में हमारे ख़िलाफ़ शिरकत की है, नहीं, उसका और ख़ुदा का मामला है। अली अभी मंजिल अदालत पर हैं, अली सबको एक नज़र से देखते हैं, ठीक है। मौलाए कायनात ने हुक्म दिया, अब दोस्त भी, दुश्मन भी, अपने भी, पराए भी, बसरा वाले भी, जो बसरा में नहीं रहते थे, वो तमाम के तमाम मौलाए कायनात के इस फैज़ को देखते हुए बाकायदा हैरान रह गए कि क्या अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की सीरत और किरदार। और मौलाए कायनात किसी पर भी तंज भी नहीं मारते थे, जुल्म करना तो दूर की बात। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम अगर अपने किसी दुश्मन को देखते थे ना कि इसने जंगे जमल में मेरे ख़िलाफ़ शिरकत की, अब ये बसरा में बैतुल माल में आया हुआ है, लाइन में खड़ा हुआ है, दिरहम और दीनार लेने के लिए आया, मौलाए कायनात कुछ नहीं कहते थे, ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की अदालत थी। मौलाए कायनात ने हुक्म दिया, तमाम लोग आने लगे। इतने में दो बहनें आईं, दो ख़वातीन थी, दोनों बहनें थी, रिश्ते में दोनों का जो ताल्लुक था वो बहनों वाला था। अच्छा, सिलसिला कुछ इस तरह था कि एक बहन बसरा में रहती थी, लिहाजा वो कहती थी कि मैं अरबी हूँ, और दूसरी बहन बसरा में नहीं रहती थी, ईरान के किसी इलाके में रहती थी, तो वो कहती थी कि ये जो मेरी बहन है ना, इसका ताल्लुक अजम से है, ठीक है। अच्छा, अब इत्तेफाक से वो कहती है कि मेरी बहन भी मेरे साथ थी, वो भी कुछ दिनों के लिए मुझसे मिलने के लिए बसरा में आई हुई थी, तो मैंने कहा कि भाई अली मुर्तज़ा ने ऐलान किया और उमूमी ऐलान है, तुम भी चलो, मौलाए कायनात तुम्हें भी देंगे। अब ये भी कतार में दोनों बहनें भी लग गई। अच्छा, जब पहली अरबी बहन आई, मौलाए कायनात ने फरमाया खजानची को कि इसको 3 दीनार दो, इसको दिया। उसके बाद अजमी बहन का जब मर्तबा आया, इसे भी 3 दीनार दिए। तो जो अरबी बहन थी ना, वो चिल्ला उठी। अच्छा, जब वो उसकी जो अजमी बहन थी, उसको मौला ने कहा कि इसे भी 3 दीनार दे दो, उसको 3 दीनार दिए, तो जो अरबी औरत थी वो चीख उठी, कहने लगी कि या अमीरुल मोमिनीन, आपने इंसाफ नहीं किया। मौलाए कायनात फरमाने लगे क्यों, वो कहने लगी कि या अमीरुल मोमिनीन, मैं अरबी हूँ, मेरा ताल्लुक़ अरब से है, आपने मुझे भी 3 दीनार दिए, और ये अजमी है, ये अजम से आई है, अरबी नहीं है, इसको भी आपने 3 दीनार दिए,
तो अली आपने इंसाफ नहीं किया। मौलाए कायनात एक बड़ी बेहतरीन बात मौला ने इरशाद फरमाई, मौला फरमाने लगे मैं इस्माईल की जुर्रियत को इसहाक की जुर्रियत पर फजीलत नहीं दे सकता, अली की नज़र में इस्माईल और इसहाक का एक ही मकाम है, एक ही मकाम है। क्यों मौलाए कायनात ने जनाबे इस्माईल और जनाबे इसहाक का हवाला दिया? इस वजह से क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वसीयत की थी इस्माईल तुम सरजमीन अरब पर रहो, इस्माईल तुम सरजमीन अरब पर रहो, तुम मक्का में रहो, तुम्हारी आल से आखिरी रसूल आएगा। इसहाक तुम अरब की सरजमीन से दूर चले जाओ, एक दूर मकाम पर जाके बसो, तुम्हारी ज़ुर्रियत से भी याकूब आएंगे, यूसुफ आएंगे, मूसा आएंगे, ईसा आएंगे, तमाम अंबिया आएंगे, लेकिन तुम अरब की सरजमीन से दूर हो जाओ, परवरदिगार आलम का ये हुक्म है। तो इस एतबार से उस दौर में लोगों के दरमियान में ये बात मशहूर थी कि इस्माईल अरबी है, इसहाक अजमी है। मौलाए कायनात ने इस फ़र्क को भी दूर कर दिया, ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का एहसान अदालत, मौलाए कायनात हर एक को एक नज़र से देखते थे। अच्छा, उसके बाद जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का सिलसिलेकार क्या था? जमादिस्सानी 36 हिजरी में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने बसरा में रहना शुरू किया। अच्छा, मौलाए कायनात जब बसरा में थे तो यहाँ जो कूफे के सरदार थे, जो जंग जमल के बाद दोबारा कूफा पलट गए, तो इन्होंने कूफियों को जाकर बताया कि अली अपने फ़र्जंदों के साथ, अपने असहाब के साथ, यानी वो असहाब के जो मौलाए कायनात के मदीना से चले थे, उनके साथ मौलाए कायनात बसरा में हैं। तो जो कूफे में शिया कबाइल थे ना, उन कबाइल के सरदारों ने आपस में मिलकर ये तय किया कि हम मौलाए कायनात के पास बसरा जाते हैं और मौलाए कायनात से ये इल्तिमास करेंगे कि या अमीरुल मोमिनीन आप कूफा में आ जाइए, कूफी आपका एहतराम करेंगे, कूफी आपको इमाम वक्त मानेंगे, कूफा वाले आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे, आपकी वाज़ो नसीहत को सुनेंगे और जो आप फ़ैसला करेंगे उसे तस्लीम करेंगे। कूफा के सरदारों ने इस बात को आपस में तय किया, बड़े बड़े सरदार जनाब मालिक अश्तर हो गए, जनाब हानी बिन उरवा हो गए, जनाब हबीब इबन मज़ाहिर हो गए, जनाब मुस्लिम इबन औसजा हो गए, यानी ऐसे सरदार के जिसके ऊपर आज मसलक तशय्यो फ़ख्र करता है, और ये फ़ख्र भी किस वजह से करता है? क्योंकि इन्होंने अली को सिर्फ इमाम नहीं माना बल्कि अली की भी मानी, अली की भी मानी। ये आए बसरा में और मौलाए कायनात से कहने लगे कि या अमीरुल मोमिनीन दरख्वास्त करते हैं कि आप कूफा में आ जाइए, हम कूफा वाले आपको बहुत एहतराम देंगे। मौलाए कायनात ने इनकी दरख्वास्त को सुना और उसके बाद कहा कि ठीक है, मैं कूफा में आऊँगा। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम तकरीबन एक महीना बसरा में रहे। बसरा में रहने के साथ साथ मौलाए कायनात की ज़िंदगी में ये उसूल था कि जब मौला मिंबर पे जाते थे ना तो वाज़ो नसीहत ज़रूर करते थे। और क्या वाज़ो नसीहत? देखो क़यामत करीब है, देखो मौत आ जाएगी, देखो कब्र की तैयारी कर लो, देखो अली आज समझा रहे, आज अली तुम्हारे दरमियान में, कल अली तुम्हारे दरमियान में नहीं रहेगा, तुम्हें अली की नसीहतें याद आएगी। ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का एक ख़ास तरीका था। अच्छा, मौलाए कायनात ने बसरियों को खुदा हाफिज़ कहा और 12 रजब के दिन, 13 रजब को तो मौलाए कायनात की विलादत मक्का में हुई, 12 रजब के दिन 36 हिजरी को मौलाए कायनात कूफा में दाखिल हुए। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद का। अच्छा, जब मौलाए मुत्तकियान कूफा में दाखिल हुए ना, तो ये मौलाए मुत्तकियान का एक मुनफरिद इम्तियाज़ था। इससे पहले कूफा में जितने गवर्नर, जितने खुलफा दाखिल हुए ना, कूफी किसी के इस्तकबाल के लिए भी सरहद कूफा तक नहीं आए थे, लेकिन ये जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का एहतराम था कि जब कूफियों को मालूम चला कि हुज्जत खुदा अमीरुल मोमिनीन इमाम बरहक पैगंबर इस्लाम के वसी अल्लाह के वली अली मुर्तज़ा 12 रजब को शहर कूफा में दाखिल होने वाले हैं, कूफी बाकायदा सिर्फ सरहद तक नहीं बल्कि सरहद से भी कुछ आगे तक आए और मौलाए कायनात का पुरतपाक इस्तकबाल किया। हुज्जत खुदा अमीरुल मोमिनीन आ रहे हैं, जिनके हाथों में परवरदिगार आलम ने मोजज़े रखे हैं वो आ रहे हैं, चलो चलो अली का इस्तकबाल करेंगे। और मौलाए कायनात का बड़ा बेहतरीन अंदाज में इस्तकबाल किया। मौलाए कायनात कूफा में दाखिल हुए।
अच्छा, अब ये मौलाए कायनात की भी सुन्नत सीरत थी, और मौलाए कायनात के बाद मौलाए कायनात के वो बेटे के जो मनसब इमामत पर फाइज हुए, सबकी ये सुन्नत और सीरत थी। और वो क्या, जब किसी शहर में दाखिल होते थे ना, तो सबसे पहले उस शहर की मस्जिद में जाके अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। छठे इमाम का भी ये तरीका था। छठे इमाम अपनी ज़िंदगी में कई मर्तबा कूफा में आए, नजफ़ में आए मौलाए कायनात को सलाम करने के लिए, करबला गए, सबसे पहले परवरदिगार आलम का शुक्र अदा करते थे। मौलाए कायनात आए, शहर कूफा में दाखिल हुए, कहने लगे कि मैं पहले मस्जिद कूफा में जाऊंगा। असहाब ने कहा कि या अमीरुल मोमिनीन, जैसी आपकी ख्वाहिश। मौलाए कायनात मस्जिद कूफा के पास आए, दरवाजे के पास अपने दुलदुल को खड़ा रखा। मौला दुलदुल से उतरे, मस्जिद कूफा में दाखिल हुए, दो रकत शुक्राने की नमाज पढ़ी। और नमाज पढ़ने के बाद अब जब मौला मस्जिद कूफा से बाहर आए, तो असहाब से कहने लगे कि हम चाहते हैं कि मस्जिद कूफा के करीब में कोई मकान खरीदें, वहाँ पर रहें, अपना मकान होगा, अपनी मिल्कियत होगी, अली वहाँ पर रहेंगे। असहाब कहने लगे कि या अमीरुल मोमिनीन, मस्जिद कूफा के बराबर में दारुल अमारा है, कूफे का गवर्नर वहाँ पर ही रहता था, आप भी रहिए दारुल अमारा में रहिए। मौला कुशादा कमरे हैं, बड़े बड़े कमरे हैं, बहुत ज़्यादा कमरे हैं, सहन है, सहूलतें हैं। एक मरतबा जनाब अमीर कहने लगे कि मैंने अल्लाह के रसूल को हमेशा सादा से घर में ज़िंदगी गुजारते हुए देखा है, तो अली किस तरीके से दारुल अमारा का इंतखाब करे। अली भी सादा से मकान ख़रीदेगा, उसमें ज़िंदगी गुजारेगा। मस्जिद कूफा के अतराफ़ में लोगों ने बताया कि या अमीरुल मोमिनीन, ये घर है। मौलाए कायनात ने घर देखा, पसंद आया, मौलाए कायनात ने घर ख़रीद लिया। अच्छा, अब यहाँ पर एक बात कहूँगा, आज अगर कूफा की अगर हम ज़्यारत के लिए जाएं, मस्जिद कूफा की ज़्यारत करें, मौलाए कायनात के घर की ज़्यारत करें, जो आज भी उसी अंदाज़ में बाकी है, और दारुल अमारा की जगह को भी देखें कि जो खंडर हो गई है, तो वाकई में परवरदिगार आलम की नेमत पर शुक्र करने का जी चाहता है। और वो कौन सी नेमत, कि जो जगह अली और आले अली से मंसूब हो गई, अल्लाह ने उसे आज तक कायम रखा है, और जो अली के दुश्मनों की जगह थी वो खंडर बना दी। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब मौलाए कायनात की कूफा में ज़िंदगी शुरू हुई। लेकिन देखें जनाब अमीर, कल जिस तरीके से इस बात को आपकी खिदमत में बयान किया था कि मौलाए कायनात की नज़र में गरीबों का क्या मकाम था, कूफा में आ गए, मुमलकत के उमूर को जनाब अमीर अलैहिस्सलाम संभाल रहे हैं, इतने में मौलाए कायनात के पास बसरा से कुछ लोग आए। अच्छा, अब एक रिवायत के मुताबिक ये कि कुछ लोग आए, एक रिवायत के मुताबिक ये कि नहीं, कुछ लोगों ने वहाँ से ख़त लिखा कूफा में मौलाए मुत्तकियान को, और कहने लगे कि या अमीरुल मोमिनीन, बसरे का जो गवर्नर है, जिसको आपने मुअय्यन किया था, उस्मान बिन हनीफ अंसारी, या अमीरुल मोमिनीन, वो हम गरीबों की बात नहीं सुनते, कभी कभार हमको झड़क देते, रद्द कर देते। और मौला कल रात को तो एक वाकया ये पेश आया है कि उन्होंने बसरे में जो अमीर कबाइल हैं, इज़्ज़त के अतबार से, दौलत के अतबार से, शोहरत के अतबार से, उस्मान बिन हनीफ अंसारी ने उनकी दावत को कबूल किया और उनके घर पर बाकायदा गए, दस्तरखान पर बैठे, और वहाँ पर उन्होंने रात गुजारी। तो या अमीरुल मोमिनीन, ये इस एतबार से अगर काम चलते रहेगा तो बहरहाल मुनासिब नहीं है। अच्छा, बाज़ मौर्रखीन ने ज़िक्र किया है कि ये वाक़या जब मौलाए कायनात मदीना में थे, उस वक्त पेश आया, जंग जमल से पहले। बहरहाल जिस वक्त का वाक़या हो, जंग जमल से पहले का हो, बाद का हो, मौलाए कायनात कूफा में, मौलाए कायनात की अदालत देखिएगा। एक मरतबा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने जब उस्मान बिन हनीफ अंसारी के बारे में ये सुना ना, फ़ौरन मौलाए कायनात तेश में आ गए, जोश में आ गए, अपने खादिम से कहा कि जाके अली मुर्तज़ा के लिए कागज़ और दवात लेकर आओ। वो लेकर आया, मौलाए कायनात ने ख़त लिखा, ख़त में लिखने लगे कि ए उस्मान बिन हनीफ अंसारी, हमें तुम्हारे बारे में ये बात पता चली है कि तुमने गरीबों की जो इल्तिमास थी, जो दरख्वास्त थी, उसको ठुकरा दिया, एक दो मरतबा तुमने गरीबों से मिलना पसंद नहीं किया, और जब अमीरों ने तुम्हारी दावत की तो तुम अमीरों के दस्तरखान पर फ़ौरन पहुँच गए, अली को तुमसे इस बात की उम्मीद नहीं थी उस्मान बिन हनीफ अंसारी,
और एक बात याद रखो, इस दफ़ा तो अली तुमको माफ़ करता है, लेकिन आइंदा ऐसी कोई शिकायत अली के कानों ने सुनी तो अली फौरन तुम्हें माजूल कर देगा। ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की अदालत थी, अली फौरन तुम्हें माजूल कर देगा, अली एक लम्हे का भी ख्याल नहीं रखेगा, और ना तो ये ख्याल रखेगा कि तुमने बाकायदा अली का साथ देते हुए बसरे के लोगों को तैयार किया है। अली का तर्ज हुकूमत ये है कि अदालत होनी चाहिए, हर एक को एक नज़र से देखो, अगर तुम अमीर की दावत को कबूल कर रहे हो तो गरीब की दरख्वास्त को सुनना भी तुम्हारा हक बनता है। यह मौलाए कायनात का अदल था। और आगे चलिए, मुंजर बिन जारूद, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने इसको एक इलाके का गवर्नर बनाया। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की नज़र में गरीबों का मकाम बयान कर रहा हूँ कि मौलाए कायनात गरीबों को किस शफकत के साथ देखते थे, क्यों? उन्होंने पैगम्बर इस्लाम की सीरत को देखा हुआ था। मुंजर बिन जारूद के एतबार से कुछ लोग कूफा में आए, कहने लगे कि या अमीरुल मोमिनीन, मुंजर बिन जारूद ने बैतुल माल के पैसे को अपनी ज़ात पर, और ना सिर्फ अपनी ज़ात पर बल्कि अपने ख़ानदानों के ऊपर निछावर किया है। मौला, वो गरीबों के ऊपर बैतुल माल के पैसे को ख़र्च नहीं करते, बल्कि उनका तर्ज़ ज़िंदगी तो बहुत बदल गया है जब से आपने उनको गवर्नर बनाया है, अब तो किसी से सीधे मुँह वो बात भी नहीं करते। यहाँ अमीरुल मोमिनीन, आप फौरन मुंजर बिन जारूद को अपने पास कूफा में बुलवाइए और उससे बैतुल माल के एक एक दीनार का हिसाब लीजिए। यहाँ पर मुफ्ती जाफर हुसैन क़िबला अल्लाहु मकामहु यहाँ पर रुककर एक बड़ी बेहतरीन बात कहते थे। नहजुल बलागा के तर्जुमे में भी हाशिए में मुफ्ती जाफर अल्लाहु मकामहु ने इस बात को बयान किया है कि उस दौर में मौलाए कायनात ने हर शहर में बाकायदा कुछ अफराद को मुअय्यन किया हुआ था कि जब वो गवर्नरों की तरफ से ऐसी कोई बुराई देखते थे तो फौरन मौलाए मुत्तकियान को ख़त लिखकर इस बारे में बताते थे। और जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फौरन गवर्नरों के ऊपर एक लगाम को रखते थे कि देखो ये तुम्हारा तर्ज अमल सही नहीं है। मुंजर बिन जारूद के एतबार से पता चला, मुंजर बिन जारूद को ख़त लिख के कहने लगे कि ऐ मुंजर बिन जारूद, हमें इस बात के बारे में इल्म हुआ है कि तुमने बैतुल माल के पैसे को अपनी ज़ात पर और अपने ख़ानदान पर निछावर किया है, फौरन कूफा में आकर एक एक दीनार का हिसाब अली को दो, एक एक दीनार का हिसाब। मुंजर बिन जारूद पहले जब गवर्नर थे तो उम्दा मकान, सहूलतों से भरा हुआ मकान, घर में खादिम मौजूद, लेकिन एक मरतबा अपनी जौजा को कहने लगे कि चलो अब हम सादा से मकान में जाएंगे। कहा क्या हुआ? कहा अली ने मुझे गवर्नरी से माजूल कर दिया है। कहा क्यों? कहा इस वजह से क्योंकि मैंने बैतुल माल के पैसे को अपने ख़ानदान पर और तुम्हारे ख़ानदान पर खर्च किया था। अली ने माजूल कर दिया। कहा अच्छा, कहा अब क्या होगा? अलैहिस्सलाम, कहा अब यह होगा कि कूफा में जाकर अली को एक एक दीनार का हिसाब देना है। कहा अगर नहीं देंगे, कहा अगर नहीं देंगे तो मैं दुनिया में तो बच जाऊंगा लेकिन मैदान महशर में अली से नहीं बच सकूंगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, वाले मोहम्मद। मुंजर बिन जारूद कूफे में आया, मस्जिद कूफा में पहुंचा। मौला कायनात ने मस्जिद कूफा को मरकज़ बनाया था। मौला दारुल अमारा में अपनी ज़िंदगी में गए नहीं जब से शहर कूफा में आए थे। जो भी काम है मस्जिद कूफा में आ जाओ। मुंजर बिन जारूद मस्जिद कूफा में आया। कहा या अमीरुल मोमिनीन, मौला कायनात ने फरमाया कि किसने इजाज़त दी थी कि बैतुल माल के पैसे को तुम अपने ख़ानदान पर सर्फ करो, खर्च करो? कहा या अमीरुल मोमिनीन, ख़ता हो गई, माफ़ कर दीजिए। अली कहने लगे कि माफ़ी का कोई सवाल ही नहीं है, हिसाब दो, हिसाब देने के बाद हमने तुम्हें माजूल कर दिया है। हिसाब देने लगा, देते देते एक मकाम पे पहुंचा। मौलाए कायनात कहने लगे कि इतने दीनार कम हैं। कहा या अमीरुल मोमिनीन जी, मैंने अपने ख़ानदान पे खर्च किए थे, अब ये दीनार तो कम हो गए, आप माफ़ कर दीजिए मौला। अली कहने लगे कि नहीं, मुकम्मल करो, एक एक दीनार मुझे बैतुल माल में वापस चाहिए।
कहा या अमीर अल मोमिनीन मेरे पास नहीं है, खर्च हो गए, ख़ानदान पे मैंने खर्च कर दिए। अली कहने लगे कर्ज लो जो भी करो, अली को बैतुल माल में एक एक दीनार मुकम्मल चाहिए। ये ना तो अली का माल है ना तो तुम्हारा माल है, ये गरीब मुसलमानों का माल है जिसमें तुमने खयानत की है। मुंजर इब्ने जारूद कहता है कि अली मुर्तज़ा मेरी बात को नहीं मान रहे थे, मैंने कूफे के कुछ लोगों से कर्ज़ा लेकर बैतुल माल की रकम को पूरा किया। अली की अदालत थी ये, अली का तर्ज़ ज़िंदगी था। अली गरीबों के ऊपर सबसे ज़्यादा शफ़क़त करते थे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मौलाए कायनात ने अमीरों के एतबार से नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक मुख्तलिफ शराइत लगा दी थी। नहीं, अगर एक सरमायादार है, एक ताजिर है, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की शराइत के मुताबिक पूरा उतर रहे, तो मौलाए कायनात उसको भी एहतराम की नज़र से देखते थे, उसे भी जन्नत की बशारत देते थे। ये ताजिर है, ये खौफ खुदा अपने दिल में रखता है, उसे भी देते थे बहरहाल। तो ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का तर्ज़ हुकूमत था। जब अली ने इजाज़त दी है कि बैतुल माल में से इतना हिस्सा मुंजर बिन जारूद अपने लिए एक महीने में निकाल सकता है, तो इससे ज़्यादा निकालने की इसको इजाज़त किसने दी है? ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का तर्ज़ हुकूमत था। ख़ुद मौलाए कायनात के भाई अकील कहते हैं, सगे भाई हैं, अकील कहते हैं कि मैं माशी एतबार से बहुत तंग दस्त था, मेरे माशी तौर पे हालात सही नहीं थे, लेकिन जब मेरा भाई अली खलीफ़ा बना तो मुझे उम्मीद हो गई कि अब मेरा भाई खलीफ़ा बना है ना, तो बैतुल माल से जो पहले हिस्सा मसलन 10 दीनार मिल रहे थे, तो अली के होते हुए मुझे 100 दीनार मिलेंगे। अकील तो अपने जहन में ये समझ रहे थे। एक मरतबा अकील आए, कहने लगे कि या अमीर अल मोमिनीन बैतुल माल में से कुछ हिस्सा बढ़ा दीजिए। अली कहने लगे कि अकील मैं ऐसे नहीं कर सकता, मेरी नज़र में सब बराबर है, अगर आपका हिस्सा बढ़ाऊंगा तो बाकी जो गरीब है उन्होंने क्या कसूर किया है, जो मुफलिस है, जो तंगदस्त है। एक मरतबा अकील कहते कि मौलाए कायनात नहीं मान रहे थे, कई मरतबा मैंने उनको कहा, एक मरतबा मैंने अपने घर पर अली मुर्तज़ा की दावत की, कुछ कुछ दिरहम व दीनार बचा के, एक दीनार एक दिरहम बचा के मैंने दावत की। मैंने कहा कि या अमीर अल मोमिनीन चाहता हूँ कि आज रात का खाना आप हमारे साथ खाइए। मौलाए कायनात आए। अच्छा, उस दौर में मेहमान खाना एक अलग से कमरा बना हुआ होता था बाकायदा। अकील कहते हैं कि मैंने मौलाए कायनात को मेहमान खाने में बिठाया, चराग वगैरह रोशन किए, दस्तरखान सजाया, मैंने अली के सामने मैंने रखा, और अली कहने लगे कि ए अकील, तुम तो मुफलिसी की और तंगदस्ती की शिकायत करते हो, तुमने माशाल्लाह से दस्तरखान पर इतने सारे खाने लगाए हुए हैं। कहा जी अली, आप एक खलीफतुल मुस्लिमीन हैं, एक आपके एहतराम में भी, और ये असल में मैंने कुछ कुछ बचत की थी, जो हर महीने मुझे बैतुल माल से हिस्सा मिलता है उसमें से कुछ बचत करके मैंने जमा किया, और जमा करने के बाद आज आपकी दावत की। अच्छा, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कुछ लुक्मे तनावुल फरमाए। तनावुल फरमाने के बाद अकील कहने लगे कि अली, तंगदस्ती है, मुफलिसी है, गुरबत का सामना है, अली मैं चाहता हूँ कि आप मेरा हिस्सा बैतुल माल से बढ़ा दीजिए। एक मरतबा रावी कहता है कि मौलाए कायनात के बराबर में चराग रखा हुआ था, मौलाए कायनात ने चराग को उठाया, अकील के हाथों के करीब लेकर जाने लगे, थोड़ा सा करीब रह गए थे कि अकील कहने लगे अली आप क्या करेंगे, मुझे जलाएंगे। एक मरतबा मौला कहने लगे कि अकील, आप दुनिया की आग से इतना डरते और अपने भाई अली के बारे में नहीं डरते कि परवरदिगार आलम महशर में अली को जहन्नम की आग में डालेगा। इसकी वजह से कि मैं, जब अल्लाह मुझसे सवाल करेगा कि ए अली, तुम गरीबों को उनका हिस्सा देते थे, मिस्कीनों को उनका हिस्सा देते थे, नादारों को उनका हिस्सा देते, आखिर क्यों तुमने अपने भाई को उसके हिस्से से ज़्यादा एक दीनार भी दिया, उस वक्त अली खुदा को क्या जवाब देगा, क्या जवाब देगा अकील? एक मरतबा अकील खामोश हो गए। अकील समझ गए कि अली के दिल में खौफ खुदा है, और अली एक दीनार भी अकील को ज़्यादा नहीं देंगे। जो अकील का हक बनता है
उतना ही दिया जाएगा। कहाँ मिलेगा दुनिया को अली जैसा हाकिम, कहाँ मिलेगा गरीबों को अली जैसा सरपरस्त जो गरीबों का इतना ख्याल रखता था, कहाँ मिलेगा यतीम बच्चों को अली जैसा बाबा कि जब अली की शहादत हो गई तो यतीम बच्चे कहते थे कि हमारे सर से बाप का साया उठ गया। कहाँ मिलेगा? अरे कोई करबला में आकर अली के पोते से भी तो पूछे कि ऐ अली असगर, आपने 3 दिन की भूख और प्यास को किस अंदाज में बर्दाश्त किया? कोई पूछे तो करबला में आके, अली आप तो अपनी ज़िंदगी में आपकी ये कोशिश होती थी कि कोई गरीब भी भूखा ना सोए, कोई गरीब भी प्यासा ना रह जाए। आइए ज़रा करबला में आपके पोते अली असगर की कैफियत तो देखें। मकातिल बयान करते हैं कि 7 मुहर्रम से जब से पानी बंद हुआ ना, उसके बाद अली असगर की हालत बहुत गैर थी। आशूर के दिन तो मुसलसल गशी में जाते थे, कुछ लम्हे के बाद इफाका होता था, ज़ारो कतार रोते थे, फिर बेहोश हो जाते थे। ये अली असगर की हालत थी। एक मर्तबा मेरे मौला ने अली असगर को गोद में लिया, अशकिया के सामने लेकर आए, अबा का दामन हटाया, अशकिया से कहने लगे कि ऐ फौज अशकिया, अगर तुम्हारी नज़र में हुसैन ने कसूर किया है तो इस बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, अरे इस बच्चे को तो पानी दे दो। एक मर्तबा रावी कहता है कि जब अली असगर ने अपनी सूखी ज़बान को सूखे होठों पे मलना शुरू किया तो अशकिया के दरमियान में तलातुम बरपा हो गया। अरे कुछ लोग फुरात के किनारे पर पानी भरने के लिए भागे कि हुसैन के शशमाहे ने हमारा क्या बिगाड़ा है। एक मर्तबा हुरमला कहता है कि उमर इब्ने साद ने मुझे बुलवाया। हुरमला कहता है कि अरे उमर इब्ने साद, अरे क्या हुआ? उमर इब्ने साद कहने लगा, हुरमला हुसैन की बात का जवाब दे। हुरमला एक अजीब जुमला कहता है, हुरमला कहता है कि मैंने 3 भाल के तीर को नेजे में पेवस्त तो कर दिया, कमान में पेवस्त तो कर दिया, लेकिन मैं सोच रहा था कि अरे 6 महीने के बच्चे का निशाना कैसे लूं। एक मर्तबा करबला की ज़मीन पर एक हवा का झोंका चला, अबा का दामन हटा, मैंने देखा शिशमाहा, अरे मुरझाया हुआ चेहरा, हुसैन के बाजुओं पे बेहोश पड़ा हुआ। हुरमला कहता है मैंने 3 भाग के तीर को कमान में पैवस करने के बाद निशाना लिया, फन कलाबे वो अरे मेरा सभी है सभी, अरे बच्चा बाप के इमाम के हाथों पर मुनकलिब हो गया। अरे हुरमला कहता है जैसे ही अली असगर की शहादत हो गई, मेरा मौला एक मर्तबा कदर खैमा पर आया, अजब नहीं रबाब से मेरे सगीना आई, अरे कहो बाबा अली असगर को मुझसे पहले पानी पिला कर लेकर आ गए। अल्लाह लानतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। بار الہ ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بار الہ ہماری اس عبادت کا ثواب ہمارے مرحومین کو ارسال فرما، بار الہ اس مجلس میں جتنے بھی مومنین تشریف فرمائیں کی حاجات شرعیہ کو مکمل فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں سید کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔